ओह नो, ये देखो ये नए टॉयस हैं, इनकी हम आज क्या करने वाले हैं, अनबॉक्सिंग। वाह, ये देखो, चलो चलो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ये देखो ये हरे रंग का क्या है, ये तोता। वाह, ये देखो, और इसके पास में क्या है, ये क्या है बताओ, जल्दी बताओ। ये है बत्तख, ये वाह है, ये तो डक है। और ये क्या है, इतने सारे क्या है, इनकी भी अनबॉक्सिंग होगी। ये देखो ये क्या है, कंगारू है, ये कंगारू। और बड़ी वीडियो जा करके देखो, सब बताया है हमने, सब दिखाया है, रिव्यू कराया है। ये देखो ये भी कंगारू है, रेड कलर का ना, पिंक कलर का। वाह वेरी नाइस। ये देखो, वाह। ये क्या, ये कौन सा उल्टा पड़ा है भाई, ये भी कंगारू है क्या? और ये रेड कलर में क्या है, बड़ी वीडियो देखो इसी